हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर कुमार और आप देख रहे हो बीके मोबाइल इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ये होम थिएटर आया है मेरे पास एक। इसमें स्पीकर नहीं बज रहे हैं, बेस बज रहा है। स्पीकर में फटी फटी आवाज़ आ रही है। और ये देखिए, मैं आपके सामने ही दिखाऊंगा मैं इसमें क्या प्रॉब्लम है और ये कैसे सही होगा। देखिए, देखते रहिए। ये देखिए, लाइट आ गई है इसमें। ये ब्लूटूथ पर मैंने किया, ये ब्लूटूथ कनेक्ट हो गया। अब ये देखिए, मैं इसमें बजाऊंगा इसको तो आवाज़ फिर कर रही है। आवाज़ सही से नहीं आ रही है। ये देखिए, ये मैंने लगाया, ये देखिए आवाज़ कैसी आ रही है इसमें। आवाज़ सही नहीं आ रही है इसमें। देखिए, मैं इसमें आपको ऐसी आवाज़ आ से एंड है तक इसमें। ही दिखाऊंगा आपको क्या प्रॉब्लम है और कैसे सही किया जाएगा ये, और क्या चीज़ खराब है इसमें। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। देखिए, चारों स्पीकर ही खराब बज रहे हैं इसमें। सही आवाज़ इसमें लगाया, इसमें भी ऐसी ही आवाज़ आ रही है। अब ये देखिए, मैं इसे खोल रहा हूँ। अब मैं खोल देता हूँ इसको, ठीक है। अभी दिखाऊंगा आपको। चलो देखते हैं अब इसके अंदर क्या खराबी है। अब इस ढक्कन को ओपन किया मैंने। अब इस बोर्ड को हमको बाहर निकालना है। पहले इसकी आईसी चेक करेंगे हम, आईसी में प्रॉब्लम तो नहीं है। ये देखिए, मैंने ये आईसी पर लगाया, आवाज़ सही नहीं आ रही है इसमें। ये दोनों आईसी ही खराब है दोस्तों। अब ये आईसी हम आपके सामने ही टेस्ट करेंगे। टेस्ट किया है ये हमने। अब दोनों आईसीओ को हम चेंज करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। इस वीडियो में पूरी जानकारी दी जाएगी आपको, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। ये होम थिएटर ओरिजिनल होम थिएटर है, इसलिए इसमें सोल्डरिंग आयरन से तार चिपके हुए नहीं हैं। इसमें पत्ते हैं, ये पत्ते निकाल देंगे हम इसको। पत्ते हमने सारे निकाल दिए हैं। अब पीछे का ये पेच खोलेंगे। ये 2 पेच लगे हुए होते हैं इसमें। ये हमने पेच खोल दिए। ये देखिए, ये हमारा मदरबोर्ड बाहर आ गया है। अब होम थिएटर को हम साइड में कर देंगे। अब इस मदरबोर्ड पर हमको काम करना है, और देखिए हम कैसे करते हैं। ये हमको ये दोनों आईसी तीनों पेच खोल लिए थे, ये हमने पहले ही खोल लिए थे। ये देखिए, ये आईसी को हम चेंज करेंगे ये लेटर की मदद से। ये लेटर से बहुत जल्दी काम हो जाता है और प्रिंट भी नहीं टूटता है। ये देखिए, लेटर को चलाते हैं, ये लेटर चल गया। और ये देखिए, ये निकल गई आईसी, एक आईसी निकल गई। और इस दूसरी आईसी को भी हम निकाल देंगे। ये हमने दोनों आईसी निकाल दी हैं इसमें। और ये आयरन की मदद से हम इसको यानी स्वैप कर लेंगे। सोल्डर को स्वैप हो जाएगा तो आईसी लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए, स्वैप करते थे, स्वैप कर दिया है ये हमने। अब ये 2 आईसी है, 20-30 नंबर की ये 2 आईसी हैं। हम इनमें हम लगाएंगे। अब ये देखिए, ये ऐसे लगा दी, और इसे भी हम ऐसे ही लगा देंगे। अब इस पर सोल्डर करेंगे। सोल्डर, ये देखिए, ये हमने सोल्डर कर दिया फर्स्ट। सही से करें सोल्डर, ये सही से हो जाएगा तो नॉइस भी नहीं आएगी, कोई दिक्कत नहीं देगी फिर आगे के लिए। ये देखिए, ये लग गया, खूब बढ़िया तरीके से सोल्ड हुआ है। अब ये हम हीट सिंक को कस देंगे हम इसके साथ। हीट सिंक के पेच टाइट ही रखें, जितना टाइट रहेगा जितनी हीट सिंक सही काम करेगी, इससे आईसी को हीट भी नहीं होने देगी। और जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे ही करें आप, बहुत बढ़िया। आईसी फूकने का कोई चांस नहीं होता है। कंपाउंडर नहीं था मेरे पास, कंपाउंडर हो आपके पास तो लगा लेना। जो आईसीओं पे लगाया जाता है कंपाउंडर, वो बहुत बढ़िया काम करता है। उससे आईसी की हीट सिंक बिल्कुल बढ़िया तरीके से सेट हो जाती है। ये देखिए, मैंने ये कस दिया है, इसमें कस देता हूँ
अब चेक करेंगे हम इसको, पेच कस देते हैं, उसके बाद चेक करेंगे कैसी आवाज़ आती है इसमें। अब ये देखिए, ये मैंने प्लग लगाया और ये देखिए, ये इसे ब्लूटूथ पर करेंगे हम, ये कनेक्ट हो गई। अब ये देखिए, ये वूफर बज गया। अब इसे हम लगाता हूँ, ये देखिए आवाज़ सही आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब चारों को हम चेक करेंगे, इसमें ख़राब तो नहीं आ रही किसी में। ये देखिए इसमें भी सही है। और ये देखिए इसमें लगाता हूँ, इसमें भी सही आ रही है, सही आ रही है। इसको लगाता हूँ, इसमें भी सही बज रहा है, सही बज रहा है। अब ये देखिए, ये लगा, ये सही बज रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और ऐसे ही आप रिपेयरिंग करें बहुत बढ़िया तरीके से। इस चैनल पर टीवी, पंखा, मोबाइल सबकी रिपेयरिंग की जाती है। इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें आप।